हेलो एवरीवन, वेलकम टू बैंक व्लॉगर। आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रहा हूं जो चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन का टाइपिंग का टेस्ट होगा क्लरिकल। तो उसके लिए स्ट्रोक्स को लेकर काफ़ी कैंडिडेट्स में थोड़ी सी कन्फ्यूज़न है कि अगर हमने रॉन्ग स्ट्रोक कर दिए, मतलब कि रॉन्ग वर्ड टाइप कर दिया, तो वो स्ट्रोक काउंट होंगे कि नहीं। जैसा कि चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की ऑफिशियल साइट पर पॉइंट नंबर 6 जो है वो लिखा हुआ कि रॉन्गली टाइप्ड वर्ड वुड बी काउंटेड एज ए मिस्टेक। ये तो सबको पता ही है। इट इज़ एडवाइज दैट द मोमेंट यू कम टू नो दैट यू हैव स्ट्रक ए रॉन्ग स्ट्रोक, लीव द वर्ड देयर ओनली एज ओवर टाइपिंग वुड बी काउंटेड एज ए मिस्टेक। ठीक है, उन्होंने कहा है कि जो मिस्टेक तो वो एक काउंट कर दिया आपने। जैसे कि मान लीजिए आपने एक वर्ड लिखा एक्सपीरियंस, ठीक है, तो ये कितने स्ट्रोक का हो गया? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो इसके 10 स्ट्रोक होंगे। ठीक है, मतलब 10 बार आप की प्रेस करोगे। ठीक है, तो अगर तो आपने ई लिखा, फिर एक्स टाइप किया, फिर पी, और ई की जगह आपसे आर डल गया। ठीक है, तो अगर तो आप जैसे कि ये 4 वर्ड लिख लिए, बाकी के 6 लिखोगे, ठीक है, तो वो तो हमारी मिस्टेक काउंट होगी। वहाँ पर उन्होंने साफ कह दिया है कि एक तो आपकी मिस्टेक होगी, चाहे आप आर की ई की जगह आर डल गया, फिर आगे आपने आर डाला, फिर ई आई ई, और एन की जगह बजाय आपसे एम डल गया, तो ये 2 मिस्टेक कर दिया आपने यहाँ पर। ठीक है, मिस्टेक तो हमारी एक ही काउंट होगी क्योंकि वर्ड तो हमारा एक गलत गया है। ठीक है, ये तो आप समझ गए होगे। तो फिर आप सोच रहे होगे कि यार आगे के जो मैंने वर्ड सही टाइप किए हैं, जैसे कि वो 10 के 10 स्ट्रोक वहाँ पर काउंट हो जाएंगे। तो ऐसा उन्होंने यहाँ पर तो लिखा नहीं है। यहाँ पर सिर्फ उन्होंने यही लिखा है कि अवॉइड करें ओवर टाइपिंग को आगे। ठीक है, अगर तो आपसे ई एक्स पी और आर डल गया ना, तो आगे के वर्ड लिखने की बजाय आप स्पेस लगाएं और नेक्स्ट वर्ड जो है वो टाइप करना शुरू कर दीजिए। कम से कम वो आपके सही तो जाएंगे। यार ये 10 स्ट्रोक के चक्कर में, ठीक है, अगर आप मानते हो कि यार ये, क्योंकि ये डाउटफुल है गाइज, वो वहाँ पर हो सकता है इसको एज ए मिस्टेक काउंट करें, हो सकता है जो एक मिस्टेक आपकी जो वर्ड की हुई है वो उसके स्ट्रोक्स काउंट ही ना करें। ठीक है, हो सकता है वो 10 स्ट्रोक ना काउंट करें, ये तो उनके ऊपर ही है। ठीक है, अगर तो वो स्ट्रोक काउंट कर लेंगे तो ऐसे तो यार आप एक एक मिस्टेक हुई आपसे तो आपके 10 स्ट्रोक तो काउंट हो गए, आप ये सोचोगे। फिर आगे आगे जाके अगर आपने टोटल मिस्टेक थी वहाँ पर कर दी 15, तो 15 के अगर वहाँ पर अगर मान लीजिए 60-70 भी स्ट्रोक बनते, तो आप सोचोगे यार मेरी तो जो एक्यूरेसी, मतलब कि जो क्वालिफाई करूँगा मैं तो स्ट्रोक से ही कर जाऊँगा। ठीक है, तो ये यार वहाँ पर अगर ऐसा होगा कि 15 मिस्टेक तो होगी तो वो स्ट्रोक भी नहीं काउंट होने, तो वहाँ पर तो आप फंस गए। ठीक है, इस तरह से हमें यही मान के चलना चाहिए कि आप यार जो वर्ड आपसे रॉन्गली वहाँ पर टाइप हो गया है उसको छोड़ दीजिए। ठीक है, इस तरीके से आप अगर आप स्ट्रोक बढ़ाने के चक्कर में चले ना, तो स्ट्रोक तो यार ऐसे आप आराम से 3000 प्लस भी कर जाओगे। ठीक है, तो आप 3000 भी अगर स्ट्रोक लगा गए वहाँ पर, तो एक तो 10 से डिवाइड, फिर एक 5 से, तो 60 तो ग्रोस ये बन गया। तो वहाँ पर अगर आपकी 20 भी मिस्टेक हुई तो आप वहाँ पर क्लियर कर जाओगे। ठीक है, तो अगर तो उन्होंने मिस्टेक वाला वो काउंट ही ना किया, वहाँ पर आप फंस जाओगे। तो मेरी एडवाइस आपको यही रहेगी, जहाँ पर आपकी मिस्टेक हो गई है, ठीक है, उसको अवॉइड करो, आगे अपना नया वर्ड जो है वो टाइप करो। कम से कम जैसे कि ये 10 वर्ड का एक वर्ड बना है, ठीक है, 10 अल्फ़ाबेट का, तो आपने 4 स्ट्रोक, चौथे स्ट्रोक पे आपने गलत टाइप कर दिया, तो 6th 7th, आगे जाकर 5th 6th 7th 8th 9th 10th, जो 6 स्ट्रोक आपने जो लगाने, तो वो 6 स्ट्रोक आप आगे यूटिलाइज करें अपनी एक्यूरेसी पे। स्पेस लगाएं, वो 6 स्ट्रोक आपके एक्यूरेसी में यूटिलाइज होंगे, रैदर देन कि वहाँ पर अगर वो गलत चल गया फिर। ठीक है, तो आप अपनी सिर्फ एक्यूरेसी के ऊपर ध्यान दीजिए। रॉन्ग वर्ड टाइप हो गया उसको छोड़ दें, मिस्टेक तो आपकी हो ही गई है। ठीक है, अगला वर्ड आप टाइप करें, दूसरा तीसरा चौथा, कम से कम वो आपके एक्यूरेट तो जाएंगे। ठीक है, तो मेरी एडवाइस आपको बस यही रहेगी। तो आगे आपने अगर वर्ड पूरा लिखना है तो वो आपके ऊपर है। ठीक है, बाकी चैनल के साथ बने रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।